उज्बेकिस्तान ने भारतीय कंपनी द्वारा प्रस्तुत संक्रमित कफ सिरप पी 65 शिशु मृत्यु घटना पदा को आसुछि कफ सिरप जनित मृत्यु पछर सत उज्बेकिस्तान डिस्ट्रीब्यूटर माने एही डॉक वन कफ सिरप लगी बाध्यतामूलक टेस्टिंग न करने लगी $33,000 लांच प्रदान करते मामलें 20 जन उज्बेक नागरिक और जड़े भारतीय नागरिक को जेरा कर चली सूचना मिली तेरे भारतर मारियन बायोटेक द्वारा प्रस्तुत कफ सिरप को उज्बेकिस्तान ने पारामाक्स मेडिकल जरिया रे बिक्री करा जाउथिला। एही कंपनीर 3 जन एग्जीक्यूटिव मध्यरु जड़े अछंती भारतीय तबे भारतरू पठा जाइथिबा सिरप को परीक्षा निरीक्षा न करबा लागि पारामाक्स सीईओ सिंह राघवेंद्र प्रतार सरकारी पदाधिकारी को $33,000 लांच देते कोर्ट रे जेरा बेले राघवेंद्र यह स्वीकार करिथिबा सूचना मिली। गत 2022 डिसेम्बर में भारतीय कंपनी मारियन बायोटेक द्वारा प्रस्तुत डॉक वन मार्क्स कफ सिरप कंपनीर औषध पी उज्बेकिस्तान में 65 जन शिशुंकर मृत्यु घटिला। यही सिरप रे एथिलीन ग्लाइकल रहिथिला बोली सेतबेले होइथिबा तदंतर जଣା पड़िथिला। प्रोफेसर अनिरुद्ध चौधरी वैदेशिक व्यापार विशेषज्ञ आम सहित जोड़ी होती। प्रोफेसर चौधरी आपको आलोचना को स्वागत करुच्ची। जो कफ सिरपटी रही परीक्षा निरीक्षा न करने लांच दिगला और से कफ सिरप संक्रमित कफ सिरप को पी 65 पिलांकर मृत्यु होती केमती देखुं घटना को सर? एटा गोटे बहुत दुखद घटना कारण एटा है कि पिला शिशु मनकर जीवन जो जाइए एटा गोटे प्योर एक्ट ऑफ नेग्लिजेंस जहाँ ए कंपनी जोटा अच्छी क्यूरामैक्स सीईओ राघवेंद्र प्रताप सिंह आ उज्बेक ऑफिशियल्स रा क्लियर हाथ थिला। मु तो एटा बुझी पारनी जे उज्बेकिस्तान ऑफिशियल्स माने एते बड़ हेड़ा केमिति करि पारिबे सेटा भी 20 टा उज्बेक ऑफिशियल्स आ जणे इंडियन आमे गोटे कथा बुझिया को पड़िबो कि आगुरु गैम्बिया नार अफ्रीकन कंट्री रे भी हमरो इंडियन कंपनीज मनकर कंटामिनेटेड कफ सिरप पीकी पिला मरी थिले। अब ये जो कंपनी अच्छी मैरियन बायोटेक ये बिना प्रोसीजर फॉलो करके जो उज्बेकिस्तान रे बिना टेस्टिंग रे ए ड्रग्स जाक कफ सिरप मार्केट रे उलेइतिला एटा श्योर शॉट रेसिपी थिला डिजास्टर पई $33,000 देकी सीए निजर रेस्पॉन्सिबिलिटी तो उठे देले किंतु जो 65 टा पिला मरिले तार हिसाब किताब किए दबो और तार रेस्पॉन्सिबिलिटी किए नबो यही जो इंडिया उज्बेकिस्तान भितर गोटे डिप्लोमेटिक रिलेशन खराब हबार चांस अच्छी जदि इंडिया निजको फार्मेसी कैपिटल और मेडिसिन हब कहवा चाहूँगी आमको एनश्योर करने पड़ो कि ग्लोबल WHO कंप्लायंसेस और मेडिकल कंप्लायंसेस आमर इंडस्ट्रीज मानतु आमर फार्मास्यूटिकल कंपनीज मानतु कारण एटा क्लियर कट एक्ट ऑफ क्रिमिनल नेग्लिजेंस आल्सो मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया को भी गोटे तदंत करने पड़ो जे ए कंपनी माने किमिति ए मेडिसिन को डायरेक्टरेट जनरल ऑफ ड्रग्स भी गोटे तदंत करने पड़ो कि ए इंडस्ट्रीज माने किमिति उज्बेकिस्तान रे लाइसेंस पाइले और इंडियन गवर्नमेंट रू क्लियरेंसेस पाइले कहीं एटा क्लियर कट एक्ट जहाँ हिसाब रे इंडिया उज्बेकिस्तान भीतर प्रॉब्लम सही पारे इंडिया और गैम्बिया भीतर आगु प्रॉब्लम ही थिला से हमको केयरफुल काफी हबा को पड़ो। सर निश्चित रूपे गोटे बड़ कथा होची कि जेहेतु लांच दिया जाइए टेस्ट न करने टेस्ट न करी लाइसेंस मिली भितर मार्केट को ये जिनिस आसी ये कफ सिरप व्यवहार भी होती आ भितर आउ कहार हाथ थिबार अनुमान करा जाउछि? मैम देखो क्लियर कट तो कंसर्न जो ऑफिशियल्स असंती कंपनी रो क्यूरामैक्स तांकर भी हाथ अछि उज्बेकिस्तान रो कंसर्न ऑफिशियल्स भी निश्चय हाथ थिबो प्लस मिडल मैन माने ए डील रे जे सब पैसा करछन्ती चाहे सारा इंडिया हो उज्बेकिस्तान रे 21 जन को खिलाफ एक्शन भी होची ए समस्त इन्वॉल्व एबे एटा देखबा को पड़िबो कि क्यूरामैक्स कंपनी रो जो सीईओ राघवेंद्र प्रताप सिंह से कौन एक्चुअली जानिथिले पैसाटा कोठी जाउची ना से भूल रे देथिले ना तांकर आयर हाथ थिला जोटा भी हो ए कंपनी अगेंस्ट स्ट्रांग रु स्ट्रांग तदंत नबा को पड़िबो आमको स्टेप्स नबा को पड़िबो ताकि आगु को आउ को इनोसेंट पिला कि शिशुर प्राण न जाऊ। आज्ञा निश्चित भाव में आउ कौन पिलार जमी जीवन न जाऊ से स्ट्रांग एक्शन नेबा आवश्यक पड़ुछि। बहुत बहुत धन्यवाद प्रोफेसर चौधरी आपनकर मतामत।